छिंदवाड़ा में बच्चों की संदिग्ध मौतों के बाद प्रदेश में खांसी की दवाओं की जांच का दायरा और भी बड़ा हो गया है। मध्य प्रदेश की फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन यानी एफडीए द्वारा कराई गई नई जांच रिपोर्टों में 2 और कफ सिरप रिलाइफ और रेस्पीफ्रेश टीआर में खतरनाक केमिकल डाईएथिलीन ग्लाइकॉल यानी डीईजी की मानक से कई गुना ज्यादा मात्रा पाई गई है। दोनों ही सिरप गुजरात में बनाई जा रही हैं। ये वही केमिकल है जो पहले से प्रतिबंधित तमिलनाडु निर्मित कोल्ड ड्रिफ्ट सिरप में भी पाया गया था और जिसे बच्चों में किडनी फेल और न्यूरोलॉजिकल डैमेज जैसी घातक स्थिति के लिए जिम्मेदार माना जा रहा है। 26 से 28 सितंबर 2025 के बीच छिंदवाड़ा में की गई औषधि निरीक्षण कार्रवाई के तहत 19 नमूने प्रशिक्षण के लिए भेजे गए थे। सोमवार को आई रिपोर्ट में 4 सिरप असुरक्षित पाए गए। स्वीकृत मानक के अनुसार डीईजी की अधिकतम मात्रा 0.1% होनी चाहिए, लेकिन इन सिरप में ये कहीं ज्यादा पाई गई। मध्य प्रदेश की रिपोर्ट में तमिलनाडु से आई कोल्ड ड्रिफ्ट बैच नंबर SR13 में 46.2% डाईएथिलीन ग्लाइकॉल यानी डीईजी की पुष्टि हुई, जबकि तमिलनाडु से आई रिपोर्ट में कोल्ड ड्रिफ्ट सिरप में 48% से भी ज्यादा डीईजी की पुष्टि हो चुकी है। इसके अलावा गुजरात के राजकोट से आए रिलाइफ सिरप बैच नंबर LSL 25160 में 0.616% डाईएथिलीन ग्लाइकॉल की पुष्टि हुई। गुजरात के अहमदाबाद से आए रेस्पीफ्रेश टीआर सिरप बैच नंबर R01GL 2523 में 1.342% डाईएथिलीन ग्लाइकॉल की पुष्टि हुई है। कोल्ड ड्रिफ्ट और नेक्स्ट्रो DS जैसे सिरप पहले ही यहां प्रतिबंधित की जा चुकी हैं। इसके अलावा इंदौर की फार्मा कंपनी द्वारा बनाई गई डिफ्रॉस्ट सिरप को भी बाजार से वापस मंगाने के निर्देश दिए गए हैं। आर्क फार्मास्यूटिकल्स इंदौर को कारण बताओ नोटिस भी जारी कर दिया गया। राज्य सरकार ने दवा कारोबार से जुड़ी सभी अधिकारियों, निरीक्षकों और मेडिकल कॉलेजों को एडवाइजरी जारी की है, जिसमें क्लोरफेनिरामाइन मलेट और फिनाइलफ्रिन HCl के इस्तेमाल को लेकर सावधानी बरतने को कहा गया है। ये केमिकल अक्सर कफ सिरप में इस्तेमाल होते हैं, लेकिन बिना डॉक्टर की सलाह पर बच्चों में गंभीर असर भी डाल सकते हैं। राज्य सरकार ने पूरे प्रदेश में औषधि निरीक्षण अभियान तेज कर दिया। जिस भी दवा या सिरप पर संदेह है उसे तुरंत बाजार से हटाने के आदेश दिए गए हैं। डिप्टी CM राजेंद्र शुक्ल ने कहा कि सरकार मरीजों की सुरक्षा को लेकर बेहद गंभीर है। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने दोषियों पर सख्त कार्रवाई के निर्देश भी दे दिए हैं। अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएं और Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।